हमने एक वेयर हाउस बनाया और जितना भी ये सामान पड़ा है इसमें से एक भी डिब्बा और एक भी ग्लास हमने परचेज़ नहीं किया। चाहे ये बेड पड़े हैं, यहाँ पे फ्रिज पड़े होंगे, मतलब लाइक वॉशिंग मशीन्स ऑन द वे हैं। सो जो भी सामान हम यहाँ पे लाके और असेसमेंट करके लोगों के बीच में बांट रहे हैं वो सब कुछ संगत के द्वारा, सेलिब्रिटीज़ के द्वारा, इंडिविजुअल्स के द्वारा, कॉर्पोरेट्स के द्वारा सपोर्ट किया जा रहा है। तो पंजाब में कोई ऐसा चेहरा नहीं रहा, कोई ऐसा सेलिब्रिटी नहीं रहा जिसने मुझे डायरेक्टली मैसेज ना किया हो। चाहे वो दिलजीत जी हैं, अपना करण औजला है, एमी विर्क है, गिप्पी गरेवाल है, काका है, मास्टर सलीम है, मनकीरत औलख है। जैसे करण औजला का आज ही मैसेज आया कि पाजी मैं सपोर्ट करना चाह रहा हूँ आपको, तो उसने 100 फ्रिज कमिट कर दिया अभी मैसेज पे।